ఓం శాంతి. గ్రీటింగ్స్ ఆఫ్ పీస్. టుడేస్ టాపిక్ ఈజ్ బ్యాలెన్స్ బ్లెస్సింగ్ అండ్ బ్లెస్. దీస్ త్రీ వర్డ్స్, హౌ మెనీ ఆఫ్ యూ డూ నాట్ అండర్స్టాండ్ హిందీ? జస్ట్ రేజ్ యువర్ హ్యాండ్స్. డూ నాట్ అండర్స్టాండ్ హిందీ? ఓకే, ఐ విల్ స్పీక్ ఇన్ ఇంగ్లీష్. These three words have come from Brahma Kumari's Murli, which is the class which we listen to at the center every day. These are not my words. These are the words of Almighty, jinhe hum pyar se Shiv Baba kehte hain. To Baba jab hum kehte hain Brahma Kumari mein, when we say Baba, it means Almighty. Because he is a father and he is ocean of knowledge. So in the beginning, I would like to thank Shiv Baba and his corporeal medium Brahma Baba for giving me opportunity to talk here. Banasi Bhai, Dr. Ashok Mehta, blessings and bliss, these are the outcome of living life in balance. If I ask you questions, how many of you feel that you are living a balanced life? Jo bhi kahenge, sach kahenge. Sach ke siwa, kuch nahi kahenge. How many of you feel that you are living a balanced life? Just raise your hands. Achha. Good. And what others? Yes, I like this, madams. She asks, what do you mean by balance? First, you need to define what is balance. At this moment, are you sitting in balance? Are you sitting in balance? Are you balanced? Is your body balance? Is your mind balance? Are you aware of yourself at this moment? See, balance doesn't mean work and life balance. Many people, when I ask them this question, is this balance? Are you living with balance? Many people think that work and life balance. And many doctors I have seen, they feel guilty for not giving adequate time to the family. How many of you feel that way? That we are not able to give time to the family. Achha. So, jab aap time nahi de paate, how do you feel inside? You feel bad, hai na? And that is not imbalance. That's what most of the people feel. My classmate is there, he is a gold medalist, ENT. Bahut dino ke baad mila. I ask him, how is family? He said, everything is fine. Maine kaha, how is your child? Kitna bada ho gaya? He did it like this. I said, mota hai kya? Well, no. When I leave in the morning for OT, he is sleeping in the bed. And when I come in the night, he is sleeping in the bed. So I have seen him growing in the bed only. So maine kaha, when you meet him? He says, Sunday. I am a Sunday father. तो मैंने उसको बोला कि प्लीज बी केयरफुल. एक दिन वो लड़का पूछेगा, मम्मी हु इज ही, हमारे घर में सोने को कौन आते हैं ये. सो मैनी डॉक्टर्स दे हैव लाइक दिस. लेट्स स्टार्ट. दिस इज द डिग्री ऑफ ब्रह्मा कुमारीज. यू आर इन वन ऑफ द यूनिवर्सिटी. यू नो ब्रह्मा कुमारी इज अ वर्ल्ड यूनिवर्सिटी और यहाँ पे एक डिग्री दी जाती है. जैसे आप में से मेजॉरिटी आर एमडी. हाउ मेनी ऑफ यू आर एमडी? मोस्ट ऑफ यू आर एमडी. सो एमडी इज अ डिग्री गिवन बाय मेडिकल काउंसिल एंड हियर द डिग्री इज दिस. यहाँ पांच डिग्री मिलती है. फर्स्ट डिग्री इज 16 कला संपूर्ण, सर्वगुण संपन्न, संपूर्ण निर्विकारी, मर्यादा पुरुषोत्तम एंड संपूर्ण अहिंसक. दिस इज द डिग्री गिवन बाय ब्रह्मा कुमारीज. सो ऑर्डिनरी ह्यूमन बीइंग्स through certain subjects they achieve this degree.
और यहाँ पे सब्जेक्ट सिखाए जाते हैं. देर आर फोर सब्जेक्ट्स विच आर टॉट इन ब्रह्मा कुमारीज. दे आर ज्ञान, योग, धारणा एंड सेवा. थ्रू द फोर सब्जेक्ट्स वी रीच दिस डिग्रीज. और इन हिंदी वे से नर ऐसे करनी करे जो नारायण बने, और नारी ऐसे करनी करे जो लक्ष्मी बने. और ये चारों सब्जेक्ट्स आर कनेक्टेड टू ईच अदर. बेस्ड ऑन द नॉलेज आप मेडिटेशन करते हो. ज्ञान के आधार पर योग है. और अगर आपका मेडिटेशन अच्छा है देन वर्च्यूज एंड पावर्स दे स्टार्ट फ्लोइंग टू यू. आपके अंदर गुण और शक्तियाँ आती हैं. और जो पर्सन वर्च्यूस है, द पर्सन हु इज वर्च्यूस, सेवा ऑटोमेटिकली होती है थ्रू द वाइब्रेशंस. आर यू गेटिंग व्हाट आई एम सेइंग? मुझे ये फर्स्ट स्लाइड पे क्यों दिखाना चाहता हूँ? द फर्स्ट वर्ड सोला कला इज नॉट एन ऑर्डिनरी वर्ड. सोला कला इज बैलेंस. सोला इज नॉट 1 to 16 डिग्रीज. इट्स अ साइन ऑफ अ पर्सन लिविंग विद बैलेंस लाइफ. उसका हर एक्ट बैलेंस होता है. ब्रह्मा बाबा, अगर आपको टाइम मिला, देर इज अ लिटरेचर बुक हियर बिहाइंड यू, बाय दैट वन बुक. देर आर टू वॉल्यूम्स. जीवन को पलटाने वाली अद्भुत जीवन कहानी. इन दैट यू विल रीड द बायोग्राफी ऑफ ब्रह्मा बाबा. बाबा ही वॉज अ वेरी हाई लेवल योगी. और हमारी जो दादियाँ है वो टुक सस्टेनेंस फ्रॉम हिम. जैसे हमको देखने का दिल होता था कि बाबा कैसे उठते हैं, कैसे बैठते हैं, हाउ ही वॉक्स, हाउ ही सिट्स इन मेडिटेशन. आप में से कौन कौन मेडिटेशन रूम में बैठे हैं? हैव यू सीन द फोटो ऑफ ब्रह्मा बाबा? सी एट द एज ऑफ 93 सिटिंग स्ट्रेट. दैट इज सोला कला संपूर्ण. एवरी एक्ट मेडिटेशन में कैसे चलना होता है, फरिश्ता एंजेलिक वॉक कैसे होता है, बाबा इज टू डेमोन्स्ट्रेट. एंड दैट इज बैलेंस. तो कौन कौन ये डिग्री लेना चाहेंगे? ये 5 डिग्री कौन कौन लेना चाहेंगे? वेरी गुड, तालियां बजाओ अपने लिए. वेरी गुड. क्योंकि ये डिग्री लेने के लिए बहुत बड़ा कलेजा चाहिए. MBBS से बहुत मेहनत है. इसका रिजल्ट पता है आपको कितना है? 33 क्रोर्स अपीयर फॉर द एग्जाम एंड ओनली 8 पास. फुल मार्क्स 8 को ही मिलते हैं, जिनको अष्टरतन हम कहते हैं. आप भी हो सकते हैं, आप में से कोई भी हो सकता है. 100 out of 100 लेने वाले केवल 8 होते हैं आउट ऑफ 33 क्रोर्स. बाकी 99, 98, 97% में फर्क पड़ जाता है. बट द ब्यूटी इज दैट बाबा ने हमको बताया कोई भी नंबर ले सकता है. आज आया हुआ बच्चा भी नंबर ले सकता है. आप लेना चाहेंगे नंबर? कौन कौन है नंबर लेना चाहेगा? रेज योर हैंड्स. इट इज पॉसिबल. देर आर टू वर्ड्स जो मैं आज आपको बताने वाला हूँ. थोड़ा फिलोसॉफिकल सुप्राकॉर्टिकल लेक्चर होगा. इंटेंशन एंड अटेंशन. ये वही ले सकता है जिसका अटेंशन अच्छा है. अटेंशन. मेडिटेशन इज नथिंग बट अटेंशन. बट दैट इज वेरी हाई लेवल ऑफ अटेंशन. वी कॉल कॉन्सेंट्रेशन. बट इट इज अटेंशन ऑन योर थॉट्स, योर इमोशंस, योर फीलिंग्स, योर बॉडी पोस्चर, योर सराउंडिंग. Yogi is not the one who stays in the Himalayas. Yogi is the one who is always, always in, always in attention. One definition of meditation is all attention without tension is meditation. कई लोगों को attention का भी tension आ जाता है. हमारे पास बहुत लोग आते हैं, बोलते meditation क्या क्या करने का है, बताओ क्या क्या करने का. मैंने कहा जो कुछ भी करते हो उसको बंद करने का. दे थिंक मेडिटेशन भी एक प्रकार का काम है. क्या करने का? मेडिटेशन इज लिविंग लाइफ विद अटेंशन ऑल द टाइम. दैट्स व्हाई आई आस्क यू क्वेश्चन. आर यू अवेयर एट दिस मोमेंट? आर यू अवेयर? आर यू अवेयर? श्योर? कॉन्फिडेंट? लॉक किया जाए? लेट्स सी. She asked a very good question. What is your name, madam? Huh?
Dr. Mishra, please sit down. What is balance? First, you must know what is balance. Balance is an art. मैंने कहा एक कला है balance में जीना. बोलना बहुत easy है. What is balance? Life is a balance of holding on and letting go. Life is a balance of rest and movement, and making it happen and letting it happen. आप कौन से ग्रुप में आते हैं? पहले या सेकेंड? मैंने देखा बिफोर प्रैक्टिसिंग मेडिटेशन हम लोग बहुत एनर्जी वेस्ट करते हैं टू फोर्स थिंग हैपन एंड एज वी स्टार्ट प्रैक्टिसिंग मेडिटेशन वी रियलाइज इतना एनर्जी लगाने की जरूरत नहीं है भाई रिलैक्स यू अलाउ थिंग्स टू हैपन देर इज वन लॉ इन स्पिरिचुअलिटी वी कॉल लॉ ऑफ लीस्ट एफर्ट हाउ मेनी ऑफ यू हर्ड अबाउट लॉ ऑफ लीस्ट एफर्ट लीस्ट एफर्ट It's a very powerful law which exists in nature. Have you seen flowers? Flowers, do they force to grow or they just grow? Wind moves, yes or no? River flows, there is no effort. It happens naturally. Energy kisko lagti hai? Now I am coming to the subtle point. I was taking a session from directors of hospital. So, ek director hospital ke bar bar he was coming to. I am the director. I am the director. Maine 3 baar suna, 4 baar suna. Then maine sir ko kaha, sir, with due respect, you are director now. After 6 months, you will be retired. Aap tab director nahi rahenge. He immediately said, I will be the ex-director of this institute. Many doctors I see, they walk with the degrees. Wo doctor nahi dikhai de rahe. They are loaded with the degrees and achievement. And that is a weightage. Please don't carry this weightage. Yes or no? Yes? Aap mein se kaun kaun hai jo ghar pe bhi doctor ban ke jaate hai? I am head of the department. Baat mat karo. मुझे आज तक पता नहीं चला है इन ऑल मेडिकल कॉलेजेस व्हाई देयर इज ऑलवेज हेड ऑफ द डिपार्टमेंट व्हाई टू मच इंपॉर्टेंस टू हेड व्हाई देयर इज नो हार्ट ऑफ द डिपार्टमेंट व्हाई देयर इज नो लीवर ऑफ द डिपार्टमेंट और किडनी ऑफ द डिपार्टमेंट व्हाई ओनली हेड ऑफ द डिपार्टमेंट बिकॉज वी थिंक दैट हेड इज इंपॉर्टेंट हाउ मेनी ऑफ यू थिंक इज हेड इज द ओनली इंपॉर्टेंट Heart is not important. Yes or no? Heart is also important. What I feel that हमारे यहाँ पे अभी acromegaly ज़्यादा है. We need cardiomegaly also. I don't want acromegaly. Acro is big head, and that is the cause. हम लोग बहुत यहाँ पर जीते हैं. One psychiatrist, my colleague. टेंशन में था ही अटेंडेड माई सेशन आज माई सी डी बोला सचिन अरे तेरा सी डी दे मैंने कहा क्या हुआ बोलता अरे आज मेरे को पता चला टूडे आई रियलाइज कि मैं पिछले महीने हंसा ही नहीं था आई हैव नॉट लाफ्ड फॉर 1 month एंड ही एक्सेप्टेड दैट एंड देन उसने शेयर किया कि उसको क्या प्रॉब्लम है मैंने कहा क्या प्रॉब्लम है हाउ मेनी ऑफ योर साइकियाट्रिस्ट हियर कोई साइकियाट्रिस्ट है नहीं है अच्छा साइकियाट्रिस्ट वो कहता क्या प्रॉब्लम हुआ कि मेरा ओपीडी बहुत हेवी है मैंने कहा फिर नहीं दिन भर वो सस्पिशन वाले केसेस आते हैं सस्पिशन ये वो मैंने कहा फिर क्या होता है नहीं घर पे जाता हूँ बीवी पूछते आज लेट क्यों आए तो मैं इमीडिएटली अच्छा सस्पिशन मेरा उधर भी डायग्नोसिस चालू हो जाता है I am not able to detach from my role. How many of you are able to detach from your role in the hospital when you go home? See, that is balance. Please understand. If you are not able to detach, you will have issues. People talk about balance of head and heart. Today, I am going to tell you 4 things, which is talked in Bhagavad Gita. Balance, entire spirituality, is based on one word. How many, have you read Bhagavad Gita, doctors?
In the Bhagavad Gita, second chapter, Sankhya Yoga. Sankhya Yoga, 72 verse. 47th verse. My favorite. Samatvam Yoga Uchchate. Samatva. Balance ko yoga kaha hai, Bhagavad Gita ne. Agar aap balance nahi hai, toh aap yogi nahi hai. Aur Brahma Kumari mein bhi highest stage kaha hai, baap saman avastha. That is saman, balance. अगर बैलेंस नहीं है तो उसको योगी नहीं कहेंगे. योगी इज स्टेबिलिटी. आई आस्क डॉक्टर्स, इफ गिवन अ चॉइस बिटवीन स्टेबिलिटी एंड सक्सेस, आप क्या चूज करोगे? स्टेबिलिटी और सक्सेस? स्टेबिल. सक्सेस की तरफ ज्यादा भागते हैं. I am reminded of one shayari from Bashar. Bashar is a Urdu poet. Bashar says, उन्हें कामयाबी में सुकून नजर आया इसलिए वो भागते गए, और हमें सुकून में कामयाबी नजर आई इसलिए हम ठहर गए. हमें सुकून में कामयाबी आए इसलिए हम ठहर गए. ख्वाहिशों के इन बाजार में, ख्वाहिशों में ना desires, in the market of desires, जितना तू मर रहा है बशर उतना तो जीना भी नहीं है तेरे को. जितना तू मर रहा है उतना जीना भी नहीं है. दिस सेट्स ऑफ द प्रायोरिटी. तालियां अच्छी तरह से बजाओ. हमारे एक स्पीकर बहुत अच्छा बोलते हैं, तालियों का हम सबको एक कोटा मिला हुआ है लाइफ में. जब भी मौका मिलता है बजा लेनी चाहिए. यू हैव टू फिनिश दैट कोटा ऑफ ताली. यू नो द व्हाई? बिकॉज इफ यू डू नॉट फिनिश इन दिस बर्थ, यू आर इंटेलिजेंट, अगले जन्म में बजानी पड़ेगी. सो आई टॉक अबाउट बैलेंस. भगवद गीता टॉक्स अबाउट बैलेंस, एंड बैलेंस इज नॉट जस्ट हेड एंड हार्ट. मोस्ट ऑफ द कॉर्पोरेट टॉक्स अबाउट हेड एंड हार्ट. आई एम एडिंग टू मोर डायमेंशंस. अलॉन्ग विथ हेड एंड हार्ट यू नीड हैंड्स एंड हील्स ऑल्सो, एंड दीज आर द फोर पाथ्स वॉक्स ऑफ भक्ति मार्ग. One is Gyan Yoga, head. Most of us are cognitive. This is affective component of personality. This is behavior component. This is sannyas, walk away. आप कौन सी personality है? You check. आप हर चीज यहां से करते हैं, यहां से करते हैं, यहां से, और you walk away from the situations. That is your personality. ये चार personality है. And you need all these four personalities. आपको, if you are a balanced personality, आपको ये पता चलेगा कि इस situation में should I be ज्ञान योगी और भक्ति योगी और कर्म योगी और संन्यास योगी. संन्यास is walking away from the situation. Are you getting what I'm saying? 4H. 4H को देखो. आप में से head वाले कितने हैं? हर बात यहां से सोचने वाले. नथिंग रॉन्ग. हेड वाले, सॉरी हार्ट वाले कौन कौन है? दिल है कि मानता नहीं. अच्छा, एंड एक्शन वर्कहोलिक, एंड वॉक अवे वाले. यू नो व्हाट इज वॉक अवे? हील्स पर्सनालिटी. अगर झगड़ा हो गया, बात करना बंद कर, दे वॉक अवे फ्रॉम एवरीथिंग. But that is very powerful stage. पर रहते हुए भी walk away कर सकते हैं. And these are the four cues which are very important. I always talk about these four cues. IQ, EQ and SQ and PQ. PQ is your position, not the degree वाला position. Your current position. Your awareness about the body. IQ is your skills. अर्लियर हम लोग ये सोचते थे जिनका आई क्यू अच्छा है दे आर सक्सेसफुल इन लाइफ, बट नाउ इट्स गॉन. आई क्यू कॉन्ट्रीब्यूट्स ओनली 20% ऑफ द सक्सेस. ई क्यू एंड एस क्यू हैज बिकम मोर इम्पॉर्टेंट. ई क्यू इज इमोशनल क्वेश्चन, हाउ गुड यू आर एट मैनेजिंग योर इमोशंस. आप में से गुस्सा किसको किसको आता है? रॉन्ग क्वेश्चन, पूछना ही नहीं चाहिए. Still I ask. गुस्सा सबको आता है. Only the style differ करती है.
आप में से कौन कौन है जो तोड़फोड़ करते हैं? वन केस केम टू मी, हस्बैंड इंजीनियर, वाइफ सर्जन, डेडली कॉम्बिनेशन, लव मैरिज. गुस्सा आया, डाइनिंग टेबल उठाया ऐसे कांच का, फोड़ दिया. गुस्सा शांत नहीं हुआ, मोबाइल उठाया, फोड़ने जा रहा है, देखा 50,000 रख दिया. बाय द टाइम ही केम टू नॉर्मल, बट दैट केस वॉज वेरी क्रिटिकल फॉर मी. व्हाट आई एम सेइंग, बिकम अवेयर ऑफ योर दिस फोर क्यूज. और ब्रह्मा कुमारी में सिखाया जाता है, एंटायर ब्रह्मा कुमारीज नॉलेज रिवॉल्व्स अराउंड थ्री वर्ड्स. सी समटाइम्स यू हैव टू लिसन टू अवर दादीज इफ शी कम्स इन द इवनिंग. आई एम टॉकिंग ऑन भगवद गीता फॉर मेनी ईयर्स, बट दादी समराइज एंटायर भगवद गीता इन थ्री वर्ड्स. यू नो वॉट दादी सेड, भगवद गीता मीन्स मै कौन, मेरा कौन एंड मुझे क्या करना है. आई वॉज शॉक्ड द वे शी समराइज, शी सिंपलीफाइड. मै कौन, हु एम आई, आप कौन है, आप कौन है, आर यू अ डॉक्टर, आर यू अ डॉक्टर आर समवन एल्स प्लेइंग द रोल ऑफ डॉक्टर. आर यू गेटिंग व्हाट आई एम सेइंग, यू आर अ बीइंग हु इज प्लेइंग द रोल ऑफ डॉक्टर, बट हु एम आई इज अ वेरी बिग थिंग. मेरा कौन, आपका कौन है. इट टेक्स लॉट ऑफ टाइम एंड इंट्रोस्पेक्शन टू रियलाइज कि आपका सचमुच में कौन है. एंड लास्ट इज एम आई लिविंग इन द मोमेंट. जैसे ही आपका मेडिटेशन का लेवल ऑफ अवेयरनेस बढ़ने लगेगा फॉर थ्री डेज, आई गिव यू होमवर्क, लिव विथ फुल अवेयरनेस, फुल अटेंशन एवरी मोमेंट. और आपको रियलाइज होगा, यू विल रियलाइज वेरी सून, द ओनली मोमेंट अंडर योर डायरेक्ट कंट्रोल इज दिस मोमेंट नाउ. द ओनली मोमेंट इज नाउ, स्टे हियर एंड स्टार्ट लिविंग इन दिस मोमेंट. ऐसे लोग ही बैलेंस लाइफ जी सकते हैं, अदरवाइज इट इज नॉट पॉसिबल टू लिव अ बैलेंस लाइफ. और इसी को कहते हैं एसक्यू. यू नो व्हाट इज एसक्यू, एसक्यू इज स्पिरिचुअल क्वेश्चन, द पर्पज ऑफ लाइफ. और ऐसे लोग दुनिया बदलते हैं, दे चेंज द वर्ल्ड. आई विल शो यू द स्लाइड. यस, सिंस यू आर इन ब्रह्मा कुमारीज, she is the first soul who achieved complete stage. She joined Brahma Kumari at the age of 16. हम इनको प्यार से जगदम्बा सरस्वती या मम्मा बोलते हैं. And this person, he was a diamond merchant at the age of 60. One energy entered his body. और उनको बोला कि तुम्हें नई दुनिया बनानी है. At the age of 60, he said, I am a family man. मैं गृहस्थी हूँ, मेरे बच्चे हैं, आई एम अ बिजनेस मैन, मैं कैसे कर सकता हूँ. देन ही वॉज गिवन अ विजन. और आज आप देख रहे हैं, शी रियलाइज हर पर्पज एट द एज ऑफ 16, ही रियलाइज एट द एज ऑफ 60. वॉट आर यू वेटिंग फॉर. मैंने एक ऑर्थोपेडिक सर्जन को आया, आस सर प्लीज मेडिटेशन सीखो. बोलो नो, टिल 60 वर्क इज वर्शिप, After 60, worship will be my work. मैंने कहा, but sir, do you give guarantee कि 60 तक आप बचोगे? Are you getting what I'm saying? So balance ऐसे नहीं आएगा. Balance तभी आता है when you have clarity of purpose of your life. And clarity comes from sitting in silence or having values. Are you there with me? You are a soul with a goal. Find out why you are here. दो दिन हमारे लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं. One, in which we are born, जिस दिन हमारा जन्म हुआ. और second day, when you find out why you are born. Find out why you are born. Most of the doctors, when I tell them, मुझे वो ये बताते हैं, क्या बोलते हैं ज्यादातर डॉक्टर, नहीं मैं, हम चाहते तो है, हमको रियलाइज भी हो रहा है, पर क्या करे है, क्या नहीं मिलता, क्या नहीं मिलता. आप में से कौन कौन है जिसके पास टाइम नहीं है. वन डॉक्टर सेज, मेरे को बोला, सर मरने का भी टाइम नहीं है.
एक तो उसके आगे गया और बोला, सर जहर खाने को टाइम नहीं है। जब उसने कहा जहर खाने को टाइम नहीं है, आई सेड खाना भी मत, आजकल ओरिजिनल नहीं मिलता है। सी टाइम नहीं है, यू डोंट हैव टाइम इज एन एक्सक्यूज। डू यू एग्री? यस आर नो? आई हैव वर्क इन कॉर्पोरेट, आई वॉज विद फार्मा इंडस्ट्री। वी डोंट एक्सेप्ट टाइम नहीं है। टाइम सबके पास होता है, क्या होता है अलग, प्रायोरिटी अलग होती है। यस आर नो? प्रायोरिटी अलग होती है। ये मत कहो कि टाइम नहीं है, आप ये कहो सर मेडिटेशन इज नॉट माय प्रायोरिटी, आई विल एक्सेप्ट इट, बट टाइम नहीं है ऐसा नहीं कहो। इज मेडिटेशन योर प्रायोरिटी? दैट्स व्हाई यू आर हियर एंड यू हैव मेड दैट चॉइस। बहुत लोग लाइफ में ये स्टेज में से जाए, एवरीवन मस्ट चूज वन ऑफ द टू पेन्स, द पेन ऑफ डिसिप्लिन और द पेन ऑफ रिग्रेट। Unfortunately, regret is more powerful than gratitude. Regret is more powerful. मैंने आईसीयू में काम किया है, आप भी किया होगा। I have seen मरते वक्त लोग रोते हैं, कुछ लोग। जो भी लोग रो रहे थे, I asked them question, क्यों रो रहे हैं? You know what they said? पश्चाताप हो रहा है। I am repenting. मैंने कहा किस बात का पश्चाताप हो रहा है? In one line they said, जो नहीं करना चाहिए था वो किया और जो करना चाहिए था वो नहीं किया, इसका पश्चाताप हो रहा है। अभी मैं माफी भी नहीं मांग सकता हूं क्योंकि मैं जाने वाला हूं, एंड आई विल डाई विथ हेवी हार्ट्स। हाउ मेनी ऑफ यू वुड लाइक टू डाई लाइक दैट? हमारे लाइफ में बहुत सारे ऐसे सिचुएशंस आते हैं। मैं लोगों को कहता हूं छोड़ दो, माफ करो, मुझे क्या बोलते है पता है? इसको छोड़ सकता हूं, उसको भी छोड़ सकता हूं। माफ करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? यस और नो? कौन कौन माफ करने को तैयार है? अच्छा, बाप रे। बट यू नो दैट इन ऑर्डर टू फॉरगिव यू हैव टू ब्लेम फर्स्ट। पहले दोष देना पड़ता है तभी माफ करना होता है, पर यह बहुत सटल है। एक एचआर मैनेजर को मैंने पूछा क्या आप माफ कर सकते? बोलते सर माफ तो मैं तुरंत कर देते हो, टाइम ही नहीं लगता। मैंने कहा देन व्हाट? नहीं मैं भूलती नहीं, बाकी माफ कर देते हो तो भूलती नहीं मैं। आर यू वन ऑफ पर्सन लाइक दैट जो माफ कर देते लेकिन भूलते नहीं है? दीज आर द पीपल हु कैनॉट लिव विद बैलेंस। बैलेंस माना छोड़ना पड़ेगा। यू नो आर्ट ऑफ लिविंग, हैव यू हर्ड द वर्ड? दैट लिविंग का स्पेलिंग LIVING नहीं है, इट इज LEAVING, लिविंग, लेट गो, आर्ट ऑफ लिविंग। छोड़ देना ही आर्ट ऑफ लिविंग है, छोड़ दो। कौन कौन छोड़ने को तैयार है आज? छोड़ने को तैयार है? घर पे पूछ के आए हैं? क्या छोड़ना? जिन बातों को पकड़ के रखा है ना, विच मेक्स यू हैवी। आज आप भगवान के घर पे आए हो। बैलेंस तभी आएगा जब आप इन बातों को छोड़ने को तैयार हो, एंड इट इज नॉट ईजी। मैं विहासा का सेशन आपको एक, हम लोग कंपैशन मॉडल लेते हैं, कंपैशन एंड एंगर एंड गिल्ट, ये तीन इमोशंस उसमें आते हैं। आई सीन इट इज वेरी टफ टू लेट गो। मैं हंसाने की बहुत कोशिश करता हूँ लोगों को, कई लोग प्रतिज्ञा करके आते हैं। आप में से कई लोग अभी तक हंसे नहीं है, आजू बाजू में मत देखना। हमारे मुंबई में, इन आवर मुंबई, हंसने के लिए वी हैव टू गो टू अ स्पेशल प्लेस, यू नो दैट? कौन सी जगह है? लाफ्टर क्लब्स। वी हैव टू पे मनी देयर टू लाफ। जोर जोर से हंसते, पंजाबी लाफ्टर एंड ऑल दोस। और घर पे आने के बाद चेक योर सेल्फ, लेटिंग गो, क्योंकि इफ यू डोंट लेट गो दिस विल कम, पश्चाताप। डोंट लिव लाइफ विथ रिग्रेट्स। कुछ लोग जीते हैं एंड दीज पीपल गो इन डिप्रेशन। एवरीबडी वॉन्ट्स टू गो टू हेवन बट नोबडी वॉन्ट्स टू। आप में से स्वर्ग में कौन कौन जाना चाहता है? आर यू आर ऑलरेडी इन स्वर्ग? स्वर्ग में जाने के लिए मरना पड़ेगा।
मरना माना वैसा मरना नहीं, डाइंग टू योर ओल्ड हैबिट्स विच आर डिस्टर्बिंग यू. आर यू गेटिंग व्हाट आई एम सेइंग? आई एम ब्रिंगिंग यू बैक टू द बैलेंस. बैलेंस क्यों नहीं हो रहा है? सी, ब्लेसिंग एंड ब्लिस विल कम ऑटोमेटिकली. ब्लेसिंग एंड ब्लिस इज आउटकम ऑफ लिविंग लाइफ विद बैलेंस. And it is not that easy. You have to be very aware of. I am just talking about the patterns. Patterns in the minds of the people. Vritti ke bare mein main bol raha hu. Jo vritti aap bhari karti hai. Attitudes. Jiske wajah se hum balanced life jeena nahi chahte hai. Jee nahi sakte hai. Unfortunately, I am a professional counselor. It's not unfortunate. The patients which come to me, I ask them, most of the people are living unconscious life. Unconsciously they are living. They are not aware about what is happening in their consciousness. In Brahma Kumaris there is one saying. Please listen, this is very powerful. If you think what you always thought, you will do what you always done. And if you do what you always done, then you will get what you always got. Many people मेरे पास आके बोलते हैं मेरे साथ ही ऐसा होता है, मुझे ही ऐसे लोग मिलते हैं. ऐसा होता है आप लोगों के साथ में? मुझे ही ऐसे लोग मिलते हैं, मेरे साथ ही ऐसा होता है. When I'm standing on this platform, सामने वाले ट्रेन जाते हैं, बसेस जाते हैं. Is it like that? This is a pattern. हम इसको pattern बोलते हैं. और in psychology we will call cognitive distortions. It's a technical word, cognitive distortions. हमेशा मेरे साथ ऐसा होता है, मुझे ही ऐसे लोग मिलते हैं. Whether I accept it or not, consciously or unconsciously, I am creating my life. This is a very powerful statement. अगले तीन दिन आपको इसी thought के आजू बाजू में घूमना होगा. We will be giving you certain thoughts to make you master creator. Are you aware that you are creating your life? Are you aware? By sitting here, you are creating your life. Aaj, aap jis bhi post pe ho, area mein ho, family mein ho, wo sab kiska creation hai? Kiska creation hai? Whose creation it is? It is our creation. You have made that choice. Are you aware of this? Coming here was whose choice? यहाँ पे ना conflict चलता है. लोग कहते हैं भगवान ने मेरे साथ ऐसा क्यों किया? Why God has done this to me? मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ? ऐसा हुआ नहीं, किया. Take responsibility. Are you there? Either you blame the situation or people, or you take responsibility. You can live life with balance only when you take responsibility of your thoughts, emotions and actions. If you don't take responsibility, you cannot live a life of balance. Are you there? Yes or no? So do you take responsibility? Who is thinking in your mind? Who is thinking? Koi aur hai ya aap hi soch rahe hai? जोर से बोलो, कौन सोच रहा है? आप सोच रहे हैं, बराबर है ना? तो फिर ऐसा क्यों कहते हो पेशेंट इरिटेटिंग है? डॉक्टर्स ऐसे बोलते हैं पेशेंट बहुत इरिटेटिंग था या है? किसको किसको लगता है पेशेंट इरिटेटिंग है? पेशेंट या रिलेटिव्स आर इरिटेटिंग? जस्ट रेज योर हैंड्स. पेशेंट इरिटेटिंग, अच्छा, मोस्ट ऑफ यू. नाउ जस्ट लुक एट दिस स्टेटमेंट. पेशेंट इरिटेटिंग है या आई इरिटेट माई सेल्फ? वॉट इज करेक्ट स्टेटमेंट? पेशेंट इज इरिटेटिंग और आई इरिटेट माई सेल्फ? हु इज क्रिएटिंग दोस थॉट अबाउट इरिटेशन? यू हैव अ चॉइस. आर यू देयर? इज दिस सेशन गुड? आर यू एंजॉइंग दिस सेशन? यस आर नो? दिस साइड आर यू एंजॉइंग सेशन? दिस साइड आर यू एंजॉइंग सेशन? If you are not enjoying, who is responsible? मैं बहुत चालाक हूँ.
मुझे मत बोलना फिर सेशन अच्छा नहीं था तो. मुझे बहुत स्पीकर बोलते सचिन भाई थोड़ा अच्छा सेशन होना चाहिए. मैंने कहा उससे क्या होगा, नहीं लोग लोग एंजॉय करने चाहिए. मतलब आई डोंट टेक रिस्पॉन्सिबिलिटी व्हाट अदर्स थिंक. मुझे पे टेंशन देते स्टेज पे, थोड़ा कपड़ा अच्छा पहनो, ऐसा ये पहनो क्या कोट एंड ऑल दोस थिंग्स. मैंने कहा उससे क्या होगा, नहीं इम्प्रेशन अच्छा जाना चाहिए. मैंने कहा आई डोंट वॉन्ट टू इम्प्रेस पीपल, मुझे नहीं करना है ये सब. दे हैव टू टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ देयर लाइफ, यस और नो? अनफॉर्चुनेटली इन इंडिया ना हम बच्चों का बहुत ध्यान रखते हैं, रखना चाहिए, लेकिन टीच देम टू टेक रेस्पॉन्सिबिलिटी, यस और नो? अभी वो गिरता है बच्चा चलते चलते, ही फॉल्स डाउन एंड नहीं नहीं तेरा दोष नहीं, वो जमीन ही ऐसी थी, टेबल ही ऐसे. नो, उसको बोलो यू हैव टू वॉक विद अटेंशन. आर यू देयर? हम बचपन से हमारा प्रोग्रामिंग हो गया है. हाउ मेनी ऑफ मेल्स कैन क्राई? मेल्स में से रो कौन सकते हैं, जरा हाथ खड़ा करो. कैन यू क्राई? सब शादी वाले होंगे. बिफोर मैरिज भी नहीं. व्हाई आई एम सेइंग, आई एम अ ट्रेनर, एक कंपनी में गया था, कंपनी वालों ने बोला वी टेक ओनली मैरिड पीपल. मैंने कहा सर दिस इज अनफेयर, अनमैरिड भी होते हैं, दे कैन डू वेल. लो नहीं, कोई काम के नहीं होते. मैंने कहा क्यों, व्हाट इज द एडवांटेज? बोलते मैरिड पीपल का एडवांटेज ये होता है कि आफ्टर सम टाइम उन्हें घर जाने की जल्दी नहीं होती है. और आप कितना भी इंसल्ट करो बेचारे चुपचाप सहन कर लेते. आई सेड आई डोंट एग्री विद दिस, बट आई वॉन्ट यू टू टेक रेस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ योर थॉट, करेक्ट? आज के बाद हम कभी ऐसा नहीं बोलेंगे पेशेंट इरिटेटिंग था. यस, पेशेंट इरिटेटिंग था? नो. सेशन बुरा था? सेशन वॉज वेरी गुड. आई डोंट नो हाउ टू एंजॉय. सो क्रिएट योर थॉट्स विच विल मेक यू हैप्पी, है ना? हर जगह पे खुशी है, सिर्फ ढूंढना आना चाहिए. टेक फुल रेस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ योर लाइफ. आई एम टोटली रेस्पॉन्सिबल फॉर वॉट एवर हैपनिंग टू मी एट दिस मोमेंट ऑफ माई लाइफ. डोंट कंप्लेन. कुछ लोग हमेशा कंप्लेंट काउंटर पर होते हैं, हर बात में कंप्लेंट करते रहते. एंड दीज आर परफेक्शनिस्ट, सो कॉल्ड परफेक्शनिस्ट. टाइम अगर पौने दस का 10 बजे चाल, दे लूज देयर कंट्रोल, यू डू समथिंग एल्स. आई नो पंक्चुअलिटी इज अ गुड वर्च्यू, बट देर आर मेनी थिंग्स विच आर नॉट अंडर आवर कंट्रोल आउटसाइड, बट वन थिंग इज अंडर आवर कंट्रोल. टेक फुल रेस्पॉन्सिबिलिटी. आई हैव सीन मोस्ट डॉक्टर्स लिविंग अ लाइफ ऑफ अनबैलेंस्ड लाइफ, है ना? आई रिसेंटली विजिटेड टाटा हॉस्पिटल मुंबई, बिहासा प्रोग्राम. द डायरेक्टर सेड सचिन प्लीज कम एंड डू प्रोग्राम फॉर अस डॉक्टर्स. मैंने कहा क्या हुआ सर? वन एनेस्थेटिस्ट कमिटेड सुसाइड, वी नीड दिस बैडली. हाउ मेनी ऑफ यू आर एनेस्थेटिस्ट? बहुत लोग आए. वाई? यू नो एनेस्थेटिस्ट सुसाइड रेट इज हायर साइड, यू नो दैट? इंटेंसिविस्ट, बिकॉज दे हैव एक्सेस टू ऑल द ड्रग्स. And this is very typical female doctors, multitasker. How many females agree to this? Yes. आपको लगता है हमको कोई मदद नहीं करता, मुझे ही मरना पड़ता है. How many males they appreciate their wives? Just raise your hands. Are you joking? In one session, I asked all husband to appreciate. So one person said, yes, yes, I never appreciate. Aaj main jaake appreciate karunga. Ghar pe gaya, khane ke dhane, aaj mujhe appreciate. He is revising. Aaj mujhe, today I have to appreciate. And then he said, aaj ki sabzi bahut achhi bani. Itna daat pada, maar padi. Kyon maar padi hogi? Kyunki... यू नो वाइफ सेड मैं इतने सालों से खाना बना रही हूँ, आपने कभी अप्रिशिएट नहीं किया, और आज पड़ोसी से सब्जी आई और आपको अच्छी लग रही है. सो प्लीज चेक बिफोर अप्रिशिएटिंग. ओके, लाइफ लास्ट स्लाइड, लास्ट टू थ्री स्लाइड्स.
You know, life is juggling all these five balls. These five balls are work, health, spirit, friends and family. See, work is a rubber ball, it will bounce back. But baki ke ball, once they fell down, it will be very tough. Balancing this is doesn't mean sabko equal time dena chahiye, not possible. Balancing life doesn't mean giving equal time to all the areas. Balancing life is balancing yourself. Log ye samajhte hai ki main time nahi de pa raha, wrong. Yahan pe balance chahiye, andar ki balance ki baat ho rahi hai. You can't find the balance. Kai log bolte I cannot find balance. You can't find balance, you have to create that balance. Please understand, create balance in your life. You can't find it. And there is calmness to life when you have balance in your life. Automatically bliss comes if you live a balanced life. And ye homework main aapko de raha hu, aap check karo what is the priority of your life. And these priorities keep on shifting. Badalte rehti hai priority. Young hote hai to priority alag hoti hai, middle age mein alag hoti hai, old age mein alag hoti hai. But check your priorities. Is there any discrepancy between your values and your behavior? How much time and energy you give it to you? Aap mein se agar last question if I ask you, because my next speaker is ready. How many of you are really enjoying your life? Enjoying your life, the profession in which you are. Do you find meaning of your life, meaningful? Does it give you energy? Very good. To taliya bajao apne liye. Aapko is lecture ki zarurat nahi hai. Bahut simple hai. MBBS MD ke saath ye do degree bhi aap leke jao saath mein. Ye Brahma Kumari ki degree hai. IAS and IPS. IAS I am a soul, IPS I am a peaceful soul. Ye do degree aapko spirituality deti hai. Hai na? Achhi lagi? Ye degree aap saath mein rakhna aur isko bhulna mat. And we can connect. 5 minute hum meditation karenge. Don't look for a balanced life, look for a balanced day. And you have a choice, live life as usual and set the priority, or setting the priority. Now tell me, is it possible to live life with balance or not? Is it possible? And if you are living that life of balance, 3 din aap yahan par hai. Main aapko homework deta hu. Chalte samay, walk in balance. When you are taking food, eat in balance. When you are looking at other, look in balance. When you are listening, listen in balance. And that is only possible when you are aware about yourself. All spirituality is about awareness. And I would like to end with Ghalib's share, ki Ghalib zindagi bhar ek hi bhul karta raha, ki dhul chehre par thi aur aina saaf karta raha. Ghalib zindagi bhar ek hi bhul karta raha. So check aapka focus kahan par hai. And main fir se keh raha hu, achieve those 5 degrees of Brahma Kumaris. This was the beginning session. Aapko bliss mein rehna hai. 3 din you should be packed with the energy. And don't miss. Bahar ghumne ka aapko bahut mauka milega. In fact, we have kept 1 day. Yahan ki visheshta meditation hai, especially morning sessions. Amrut vela 4 se paune 5 baje tak. And meditation. Iska full fayda lo. Baki positive thinking ke aapko bahut classes milenge. Wo bahar bhi milte hain. यहाँ की विशेषता मेडिटेशन. चार्ज यूर सेल्फ एंड लिव लाइफ विद द बैलेंस. अगेन एंडिंग विथ गालिब शायरी, कि गालिब ने जिंदगी को कुछ इस तरह से आसान कर दिया, कुछ लोगों से माफी मांग ली और कुछ लोगों को माफ कर दिया. गालिब ने जिंदगी को आसान कर दिया. थैंक यू वेरी मच. ओम शांति. थैंक यू.